The channel that broke the truth about Arvind Kejriwal's opulent sheesh mahal in April 2023 is back with the biggest and the most explosive news break of this election season. This is Operation Black Dollar, a story that rattled Aam Aadmi Party so much that it has resorted to violent physical attack on our crew. Times Now has taken legal recourse and we will fight till the very end. Our questions won't stop. Our pursuit for truth won't stop. Let's break down the details for you of what this Operation Black Dollar is all about. We've accessed a super loaded ED dossier that reveals how the Enforcement Directorate told Ministry of Home Affairs in clear words that the Aam Aadmi Party violated Indian laws and FCRA norms to get foreign funding. ED told MHA that AAP got foreign funds worth 7 crore rupees between 2014 and 2020. The party violated FCRA norms to get these foreign funds. These funds came in from donors in Canada, US, Australia, New Zealand, Saudi, Kuwait and Oman. ED has also conveyed to MHA that Aam Aadmi Party concealed identity of donors to escape scrutiny by the investigators. And rattled by Times Now's expose, AAP resorted to violence. AAP's chief media coordinator Vikas Kumar Yogi assaulted and abused our crew when we confronted them. The men from Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal's party pushed, slapped and abused Times Now's reporter and camera person and also broke the screen of the camera. Take a look at the sequence. Operation Black Dollar haunts AAP. An undemocratic behavior by the Aam Aadmi Party. As we speak, why don't you walk across to the gate that is behind you and let's see what the guard tells you. So while we are discussing the aspects of this case, Operation Black Dollar, you must, take a few steps back to the gate. I can see the gate behind you. Scooped up, resorts to pitai. First during Sheesh Mahal, now after Operation Black Dollar expose. Posed him outside the party headquarters. Now look at the visuals here. Times Now crew roughed up. Team assaulted, camera broken. This is unacceptable. Times Now won't be deterred. We will continue to ask questions. This time around, Akanksha and our video journalists have been manhandled and slapped. Mr. Arvind Kejriwal, please control your media coordinators and your goons that work in Aam Aadmi Party. Any reporter, any video journalist of Times Now, if they touch them, if they so much as touch them, you will have the wrath of the entire public of Delhi to bear at this point in time. And this is not an empty threat. This is a journalist speaking for her fellow journalists and an entire team that sits in this room. All of us who sit here, each one of these journalists, you will have to face the questions that we have because we don't use the goon tactics that you do and your party does. Times Now reports assault to the police. Hello, I'm Akanksha. I'm in front of Aam Aadmi Party headquarters. Here, I'm talking about my bad luck and my camera person is also bad luck with Aam Aadmi Party workers. Delhi police visits AAP office. Arrest assaulter Vikas Yogi. Times Now, your voice that can't be suppressed. Well, the Bharatiya Janata Party has condemned the attack on Times Now's crew. We have some reactions lined up. Listen in. Aaj humne Times Now par ek story chalai. Aur story hamare paas tathya hai jiske. Enforcement Directorate ne MHA, Ministry of Home Affairs ko chitthi likhi hai ke foreign funding aayi hai Aam Aadmi Party ke andar jo FCRA rules ko violate karti hai. Hamare paas ye kuch tathya aaye, ye documents aaye aur humne ye story chalai. Hamari reporter Akanksha sirf unse पूछने गई कि सच क्या है और आप कुछ कहेंगे क्योंकि उन डॉक्यूमेंट्स में दुर्गेश पाठक उनके एमएलए हैं उसका नाम है कि उनके प्राइवेट अकाउंट में भी कुछ पैसे गए. ये सवाल पूछने के लिए वहां हमारी रिपोर्टर और हमारा क्रू गया. रिपोर्टर के साथ अभद्रता, उसके साथ फाउल लैंग्वेज यूज की गई और हमारे वीडियो जर्नलिस्ट को थप्पड़ लगाया गया और कैमरा तोड़ा गया, तार खींची गई.
इस तरह का वाक्या आम आदमी पार्टी के हेडक्वार्टर्स में होता है, क्या कहेंगे आप इसको? आई थिंक देव गॉन बरसक। नविका जी, ये इंसिडेंट हैज बीन रिकॉर्डेड लाइव। आई वॉज वॉचिंग द टेलीविजन स्क्रीन एट दैट पॉइंट। और जो एविडेंस है इट्स सो क्लियर। आपने सिर्फ फॉरेन कॉन्ट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट FCRA की वायलेशन नहीं की है, किस तरीके से की है? एक ही क्रेडिट कार्ड से न्यूमरस पेमेंट्स आर कमिंग, एक ही क्रेडिट कार्ड से, और उसमें पासपोर्ट नंबर्स वो सारे इरेज करके देखिए, इन्होंने दे हैव थ्रोन ऑल कॉशन टू द विंड्स। Let's go across to our guests. We're joined by Siddharth Yadav, spokesperson of the Bharatiya Janata Party. We also have Sanjeev Kaushik, political analyst. Sanjeev Kaushik ji, सवाल थे अगर कोई जर्नलिस्ट के तो उसका या तो आप जवाब दीजिए या आपका अधिकार है, आप कहिए कि हम इस पर जवाब नहीं देंगे। लेकिन मारपीट करना जर्नलिस्ट के साथ ये ट्रेंड बन गया है क्या आम आदमी पार्टी का? लेकिन निश्चित तौर पे ऐसा नहीं होना चाहिए और किसी भी जर्नलिस्ट के साथ इस तरह के दुर्व्यवहार की हम खंडन करते हैं और निंदा करते हैं। लेकिन बीते कुछ वर्षों में जब आप देखेंगे तो जब पत्रकार पक्षकार बन जाए और पूरा संस्थान किसी एक मुद्दे को लेकर के किसी एक पार्टी के ऊपर यदि अटैक करने की पोजीशन में आ जाए तो निश्चित तौर पर इस तरह की परिस्थितियां बनती ही है। कहने में कोई गुरेज नहीं है कि दो हाथियों की लड़ाई में छोटे जो घास होते हैं वो रौदे जाते हैं। जब आप इस तरह की बात कहते हैं ये कहने के बाद कि ये गलत है तो आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं, आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं अगर आप कह रहे हैं कि घास रौंद दी क्योंकि दो हाथी लड़ रहे थे। दूसरी बात, आपको ये भी पता होना चाहिए ये डोजियर कोई टाइम्स नाउ का डोजियर नहीं है आम आदमी पार्टी के खिलाफ, ये एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट का डोजियर है जिसमें एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट MHA को जानकारी दे रहा है कि FCRA नॉर्म्स का उल्लंघन हुआ है, कानून का उल्लंघन हुआ है। तो ये कहने के पहले कि कोई एक चैनल किसी पार्टी के पीछे पड़ जाए और घास रौंद दी जाती है, डबल स्पीक मुझे नजर आती है। सिद्धार्थ यादव, मैंने कहा मेरी बात तो पूरी हो जाने दीजिए ना, मैंने कहा मेरी बात तो पूरी। देखिए, सबसे पहले आपने जो बात बोली वो देश में, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ थोड़ा सा रिपीट कर देता हूँ। इन्होंने क्या बोला? इन्होंने बोला कि ऐसी अगर ऐसा होता है तो ऐसी परिस्थिति बन जाती है, परिस्थिति आम आदमी पार्टी बनाएगी कि इस देश के एक लीडिंग चैनल के टीवी जर्नलिस्ट को वहां पे जाकर के पीटा जाएगा, वीडियो कैमरामैन को पीटा जाएगा और उनके कैमरा को तोड़ा जाएगा। किस लिए? ओनली बिकॉज दे आस्क्ड यू टफ क्वेश्चंस, ओनली बिकॉज द केस इज ऑनगोइंग, ओनली बिकॉज यू वायलेटेड द रूल्स ऑफ दिस कंट्री, यू वायलेटिंग द लॉ ऑफ द लैंड, इसलिए आप अपने ऑफिस में बुलाएंगे और उनके साथ मारपीट करेंगे। दूसरी बात इन्होंने क्या कही, इन्होंने कहा राजीव गांधी थॉट देखिए, राजीव गांधी कहते थे एक बड़ा पेड़ गिरता है धरती हिलती है तो बड़ा पेड़ तो गिरता है, ये कह रहे दो हाथी लड़ते हैं तो घास तो कुचली ही जाती है। घास है इस देश में जर्नलिस्ट, घास है इस देश में मीडिया। आप लोग लोकतंत्र बचाने की और संविधान बचाने की बात करते हैं पर इनसे क्या उम्मीद करी जाएगी? जो लोग अपने घर में एक महिला सांसद को बुला करके मुख्यमंत्री आवास में पीट सकते हैं उनसे क्या उम्मीद की जाएगी? जर्नलिस्ट का वो क्या हाल करेंगे? बट द हार्श रियलिटी इज एंड द टफ क्वेश्चन इज आई रिक्वेस्ट टाइम्स नाउ टू कीप आस्किंग द टफ क्वेश्चंस। जवाब संजीव जी, इसका जवाब दीजिए और अगर आप जवाब नहीं देना चाहें तो आप भी कह सकते हैं कि मैं जवाब नहीं दूंगा, ये अधिकार है आपका, सवाल पूछने का अधिकार रिपोर्टर का है, उसके लिए उसको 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 पीटेंगे क्या चुप कराने के लिए? मंच नहीं है ये मैडम, कभी भारतीय जनता पार्टी से भी पूछ लिया कीजिए, जो चंदा लेकर के धंधा देती है उसके बारे में भी पूछ लीजिए ना, बैठे हुए सामने बैठे हुए हैं कि जब चंदा लिया आपने और धंधा दिया जितना का चंदा लिया उसे अभी हम क्या डिस्कस कर रहे हैं संजीव कौशिक जी, अभी संजीव कौशिक जी क्या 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 डिस्कशन हो रहा है आपके पास, इस पर कोई जवाब है? मैं उसी मुद्दे पे हूँ, उसी से रिलेटेड मैं बात कर रहा हूँ। मैं तो सिर्फ ये कह रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी जो इतनी मुखर दिखाई देती है, अभी इलेक्शन अभी दो चार दिन बाकी है, अभी देखते रहिए कौन कौन सी ये तमाशा, कौन कौन से डोजियर कहाँ कहाँ से गड़े मुर्दे 2012 14 18 के मुर्दे निकाल के लाएंगे और एक पार्टी को खत्म करने का प्रयास करेंगे। नहीं कोई फर्क पड़ने वाला है पार्टी के ऊपर, पार्टी रहेगी मजबूती के साथ काम कर रही है, दिल्ली की जनता का प्यार और सम्मान लगातार उसको मिल रहा है। वो आपको 4 जून को पता चलेगा, वो आपको और हमको और बीजेपी को और अन्य पॉलिटिकल पार्टीज को 4 जून को पता चलेगा जनता किसको प्यार करती है, किसको वोट देती है। हम इस बारे में डिस्कशन कर रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के मीडिया कोऑर्डिनेटर को किसने अधिकार दिया कि एक रिपोर्टर पर और उसके कैमरा पर्सन पर हाथ उठाए क्योंकि वो सवाल पूछ रहे थे, ये ट्रेंड आप लोग सेट कर रहे हैं क्या? नहीं होना चाहिए। एक बात बताइए आप, मैंने कहा कि एक बात मुझे बताइए आप, मैंने जब हाथियों की बात कही तो सब कोई बौखला गया। मैंने कहा कि कभी बताइए कि किसी चैनल के किसी एडिटर के साथ दुर्व्यवहार हुआ हो, किसी बड़े पत्रकार के साथ दुर्व्यवहार हुआ हो। दुर्व्यवहार उन बच्चों के साथ होता है जिसके हाथ में एक माइक और कैमरा थमा दिया जाता है, सारी कारगुजारी होती है संस्थान की और उस बच्चे की जान दांव पर लगा दी जाती है। क्या कारगुजारी की बात आप कर रहे हैं?
क्या कारगुजर, आपकी हमदर्दी भी कितनी सिलेक्टिव है संजीव कौशिक जी, आपकी हमदर्दी भी कितनी सिलेक्टिव है। वो एक रिपोर्टर हैं जो फील्ड पर अपना काम कर रही थी और आम आदमी पार्टी के मीडिया कोऑर्डिनेटर को भी अपना काम करना चाहिए था। किसी बड़े एडिटर को शायद आपकी पार्टी, आम आदमी पार्टी और उनके नेता इसीलिए हाथ नहीं लगाते हैं, और छोटे रिपोर्टर्स को या जो फील्ड पर अपना समय गुजार रहे हैं, जस्ट बिकॉज वो फील्ड पर है इसका मतलब ये नहीं है कि वो बच्चे हैं। आप क्या जानते हैं आकांक्षा के वर्क एक्सपीरियंस के बारे में कि आप इस तरह की बात कर रहे हैं संजीव कौशिक जी? यही दिक्कत है, पूरी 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 बैकग्राउंड रिसर्च करिए और उसके बाद आपको बात करनी चाहिए। जस्ट बिकॉज एन इंडिविजुअल इज रिपोर्टिंग फ्रॉम द फील्ड डज नॉट मीन दैट दे आर अ न्यूबी एंड दे डू नॉट हैव एनी वर्क एक्सपीरियंस। थैंक यू वेरी मच सिद्धार्थ यादव एंड संजीव कौशिक फॉर ज्वाइनिंग अस।